अस्सलाम वालेकुम। ये फ्रीज़र है, अगर इसमें बर्फ़ जम गया तो बहुत मुश्किल रहती है। आपको फ्रिज कूलिंग नहीं करता बराबर। आप इसको 24 घंटे बंद रखिए, इसके बाद देखिए आप इंशाल्लाह फ्रिज सही से कूलिंग करेगा। और ये बर्फ़ जो जमा हुआ है ये सब देख सकते हैं, बारीक बारीक रहते हैं, ये घुल जाएंगे और नीचे से पानी निकलेगा। अगर ये खुल गया बर्फ़ तो उसके बाद कूलिंग होती है, नहीं तो फ्रीज़र में बर्फ़ जम जाता, नीचे की साइड कूलिंग नहीं होती। आप इसको 24 घंटे बंद रख लीजिए, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा और कारीगर को बुलाने की ज़रूरत नहीं।